ऑल राइट गाइस, भाई यहाँ पे क्या खड़ी भाई, देख सकते हो एक्सेल का ओरिजिनल एग्जॉस्ट है भाई, नेक्स्ट लेवल लगवा रखा भाई ने, नेक्स्ट लेवल डबल मूव वाला देख सकते हो भाई, इसकी साउंड सुन सकते हो यार, नेक्स्ट लेवल है। एक और थ्रोटल देख सकते हो भाई, भाई नेक्स्ट लेवल, तुमसे महंगा वाला है ना भाई के पास है भाई, देख सकते हो डूक 390 है ये भाई, नेक्स्ट लेवल भाई एग्जॉस्ट लगवा रखा है, एक नंबर भाई कसम से। आप लोगों को पता ही है ड्यूक और केटीएम की भाई पावर और साउंड भाई नेक्स्ट लेवल रहती है।